अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू टू ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप। हम आज एक बार फिर से मोहतरम जाहिद खान साहब का पुरखलूस इस्तकबाल करते हैं प्योर डिस्कशन ग्रुप में, उनको वेलकम कहते हैं एक और सवालों जवाब की नशिस्त के लिए। और मैं ये सब लोगों को भी रिमाइंड करा दूं कि ये हमारे ऑन द रिकॉर्ड 101 सवालों जवाब की नशिस्त होने जा रही है, यानी कि 101 नंबर। तो पूरी एडमिन टीम और डियर मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप को बहुत बहुत मुबारक, शुक्रिया, जज़ाक। अमीर फैसल साहेब इज माय सन इन लॉ इज हियर एंड माय डॉटर, दे लाइक टू से यू हेलो, सो आई गेस लेट देम स्पीक एंड गिव द मैसेज, फर्स्ट मैसेज। Hello, Mr. Amir. Here's Mary. I'm the daughter of Mr. Zaid Khan, and I'm looking forward to see you guys in India if those Indian parties will invite us. So we will be very happy to stay over the your place. Hello, here's Dennis, the husband of Mary and son-in-law of Zaid Khan. I'm also want to meet you in India, and I'm happy to see you there. Very, very welcome to both of you. May God provide you a long, healthy, wealthy and a prosperous life. God be with you always. Yes, I am very happy to hear this news from Mr. Zaid Khan Sahab, and I am waiting for the moment. And yes, I am too, and I will too will be very, very glad to welcome you. And with God's grace, I have all the facilities God has given me. You will be given a warm welcome and a nice stay, and you will feel just like at home and always welcome for as long as you can stay. We would be very, very glad to welcome you. Please visit as soon as possible. Thank you. Hello, I am Ujala Mughal from South Africa. Wish you a very happy trip to India. You may see the famous love sign Taj Mahal in India. I think that is in Agra. Thank you so much for this very nice answer, and we're also looking forward to see some attractions over there like the Taj Mahal, and I will be very happy to come to more about my roots over there and to visit some Indian politics. Please, Mughal Bhan, it will be a matter of great pleasure for me that at the moment, if you are also in India, then our happiness will multiply many times. Thank you. Yes, yes, very much sure it is in Agra, and it is, yes, it cannot be described in words. Ma'am, what is your designation in politics? If you are comfortable, you can tell us. Thank you so much. Yeah, I'm the vice chairman of our youth organization, Young Alternative, from our mother party, Alternative für Deutschland. And I'm also working in Bundestag, so I'm living in a very political area. Thank you so much, Mughal. I'm also looking forward to see you over there. Best wishes and good luck for your political future, ma'am. May God provide you the highest designation of your country in politics. It is our prayer sincerely to God. We are waiting for the moment when we will be in front of each other, and it will be a very nice visit. And I can inshallah promise that the main visits you talked about the Taj Mahal, yes, it is built by Mughal Emperor Shah Jahan, a great Mughal Emperor he was. Yes, we will inshallah soon visit it when you will be here. And there are many, many more places than I will tell you. And whichever places you want to visit, inshallah we will arrange. And it will be a great pleasure for us. Thank you, ma'am. No, no, ma'am. I don't forget anybody. When you told your name and your voice, I heard. I remembered all the great moments when I talked to you.
Am I right or not? Now you can confirm. Faisal bhai, Zahid Khan sahab is saying that you are forgetting him. Yes, thank you so much. I'm also looking forward that you can show me all the historical places over there. And I like to see and meet also your Indian politicians. Mr. Zahid Khan sir told us that you are being invited from Indian government, and Zahid se baat hai ke from Indian ministers or which of the level is inviting you. To assure that when invitation has been provided to you from our Indian politicians, then surely then you will meet them. And if suppose it is not the matter and you are coming on a personal visit, then you can meet any of our politician with me. With God's grace, I have enough and adequate politicians links and political link with God's grace. See, man. Respected Zahid Khan sir is feeling insecure. And he is saying that is part of the question answer. Anyways, happy to hear you. And we are waiting for your arrival in India. Thanks a lot. Thank you, ma'am. And sir, thank you. Yes, thank you so much. I'm also looking forward to meet all the politicians who you are knowing. Yes, ma'am. Always welcome. You please arrange a trip. And we will do the needful. Thank you. Thank you. आज दुनियादारी में काफ़ी वक्त खुदा का ले लिया हमने, तो फिर क्या ख्याल है, शुरू करें मुग़ल साहिबा, ताकि कुछ खुदा की बात हो जाए और रूहानियत की और इंसानियत की। मोहतरम जाहिद खान साहब, वक्त क्या ले लिया, हम वक्त के जो दावेदार हैं नबी होने के, वक्त के जो दावेदार हैं खुदा का दिल होने के, उनसे हमारी बातचीत होती रहती है सर। तो ये तो हमारे लिए खुशकिस्मती की बात है कि हम खुदा का दिल होने के दावेदार के बेटी और दामाद से भी बात करने की सआदत हासिल किए हैं। तो बहुत शुक्रिया टू गॉड द सुप्रीम पावर एंड टू द हार्ट ऑफ गॉड एज यू क्लेम दैट यू आर एंड टू योर डॉटर एंड सन इन लॉ। थैंक यू एंड वेलकम फॉर द डिस्कशंस। जी मोहतरम, बिल्कुल आगाज करते हैं सवालात का। सबसे पहला सवाल ही आज जरा खटमिटा सा है। सवाल यह है कि आखिरी जमाने में आने वाले ईसा इब्ने मरियम की जो पेशगोई थी, उसके दावादार इस वक्त हमारे ग्रुप में ही दो लोग हैं। एक का कहना है कि ईसा इब्ने मरियम की सेकंड कमिंग एक उम्मती नबी की हैसियत से होगी, और दूसरे का यानी आपका कहना है कि वो इंडिपेंडेंट होगा, यानी तमाम मजाहिब की सफ लपेट देगा और उसका मैसेनिक मिशन डायरेक्ट अल्लाह ताला की जेरे निगरानी होगा। सवाल ये है कि ऐसे में आम इंसान किस तरह फैसला करे कि कौन सही है, इसका प्लीज जवाब दी। Thank you so much guys, it was very nice to come to know you. My father was talking a lot of positive stuff about you, and we are living now my father's home, but we are looking forward to see you in India, and it will be a very nice time. Yes, Parima, inshallah, with God's grace, it will be a great and it will be a nice time. We are waiting to welcome you and waiting for the moment. Always with you, ma'am. Thank you. आज महसूस हुआ कि कहीं मिशन पूरा होने के बाद खुदा भी जन्नतों में कहीं हमें एक नुकर पे ना बिठा दे कि बहुत काम कर लिया, अब आराम से बैठ। तो चलो ठीक है, परवाज तेज है और जन्नतों में सफ़र हम खुद करेंगे, और वो तो करा रहा है, उसकी इनायत बहुत बड़ी है। जी मोहतरम जाहिद खान साहब, आपको नुक्कड़ में नहीं बैठा सकता,
वो क्या है कि मकतबे इश्क का देखा ये निराला दस्तूर, उसको छुट्टी ना मिली जिसने सबक याद किया। या, अगर उसकी दुनिया आ गई तो अंबिया तो भी बहुत आएंगे, तो फिर सारा ध्यान रब का उन नबियों की तरफ होगा जो नया आसमान और नई जमीन की बुनियाद रखेंगे। तो हाँ जी, खुदा का प्यार भी बहुत घूमता है, कभी इधर कभी उधर, कभी अर्श पर कभी फर्श पर। तो चलो, हमारा सिला उसने दे दिया इस दुनिया में कि वो हमेशा हमसे प्यार करे। जी मोहतरम जाहिद खान साहब, पर सवाल का जवाब तो आया नहीं। ये तो आपने कहा उसे नुक्कड़ में बिठा देना है वगैरह वगैरह, लेकिन मैंने ये गुजारिश की थी कि आखिरी जमाने में आने वाले ईसा इब्ने मरियम की जो पेशगोई थी उसके दावेदार इस वक्त हमारे ग्रुप में दो लोग मौजूद हैं। एक का कहना है कि ईसा इब्ने मरियम की सेकंड कमिंग एक उम्मती नबी की हैसियत से होगी, यानी वह रसूल अल्लाह का उम्मती होगा, और दूसरे का कहना है कि वो इंडिपेंडेंट होगा। ये है असल सवाल। अभी ये आ गए हैं अतर और ये अबू बकर साहब, अब हमें छुट्टी दे दी और इनको बड़ी सहल कराता है, आए दिन इनको बुला लेता है। चलो खैर है, हमने बहुत कुछ देख लिया। माफ कीजिएगा मुगल उजाला साहिबा, वो हंसी मजाक में वो मैं सवाल इग्नोर कर गया, मैंने पढ़ा नहीं था। ईसा अलामत है क्यामत की, और क्यामत अलामत है नए दिन की सच्चाई की, यानी कि बुराई की दुनिया खत्म होगी। अगर उसने आके इस्लाम ही चलाना है और मोहम्मद अरबी का उम्मती बनना है तो ना 1500 साल में नई दुनिया आई, ये तो मोहम्मद क्या ये सारे नबी नहीं कर सके। तो ये उम्मती नबी जो होगा ये क्या चलाएगा। अब आपने गुफार साहब की बात की है, गालबन इसी तरफ इशारा है, तो उसके पास तो बेचारे वो यही बता दे कि खुदा से उसकी तालीमात क्या हैं, जो नई तालीमात है खुदा की। खुदा ने उसको वही कुरान दे के तो नहीं बिठाया वहाँ पे कि जाके फिर पढ़ना शुरू कर दे। तो क्यामत से मुराद नई दुनिया, नई आसमान नया ज़मीने से उम्मती का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। और इन सब जक्की गुलामों का दावा ये है कि चाहे वो गुलाम अहमद कादियान हो या कोई और हो या ये हो कि मोहम्मद के तुफैल से हमें ये मुकाम मिला है। मोहम्मद तो अपने आप को खुद भी नबूवत नहीं दिलवा सका, मोहम्मद अरबी, उनको इतना भी नहीं पता था कि मैं नबी बन गया हूँ। वो तो वरका बिन नौफल ईसाई की मेहरबानी कि उसने वो राज खोला, फिर भी तसल्ली नहीं हुई। तो फिर बीवी खतीजा ने कहा कि अगर वो आए फरिश्ता तो मुझे बताना, फिर दाएं फिर बाएं फिर साथ बिठाए फिर ऊनी उतारी फिर ये थोड़ा से अपना ये सामने के ब्रेस्ट दिखाए, तो कहा अब भी है। फिर वो उसने कहा नहीं अब नहीं है, कहा फिर ये शैतान नहीं है ये फरिश्ता है। तो छोड़े, ये बुनियादी बात गलत कर रहे हैं, इनकी बुनियाद ही गलत पड़ी हुई है। जितने अंबिया आए हैं उनमें से एक भी इस जोगा नहीं था कि वो नबूवत दिलवा देता या उसके तुफैल नबूवत मिलती। क्या ईसा को मूसा ने नबूवत दिलवाई थी? वो तो बल्कि मूसा के मजहब और मूसा की शरीयत के खिलाफ जाता है, उसकी सारी तालीमात वो नई दुनिया की तालीमात थी। तो ये जो इनका कहना है ना, ये बिल्कुल गलत है और वक्त साबित करेगा, क्योंकि मैं खुदा के आमने सामने बैठता हूँ। तो ये बाकी जो गुफार है ये
कोई चार बातें बताते हैं कि मैंने खुदा के सामने बैठ के ये बातें हुई हैं मेरी, और कुरान के अलावा कोई नई तालीम भी दी है, इतना ही बता दे। इसका तो अकीदा अभी तक यहाँ था कि खुदा को देखा नहीं जा सकता, फिर वो मेरे जोर पे कहा कि हमने भी सुबह सुबह खुदा से मुलाकात हुई है। जी मोहतरम, शुक्रिया, मैंने बहुत गौर और फिक्र से आपकी ये दोनों ऑडियो सुनी है। अब इसका मतलब ये निकलता है कि आपका तो ये कहना है कि क़यामत बरपा हो गई यानी दीन और मज़ाहिब पर, और उसके बाद ईसा की यानी आपकी कमिंग हुई, या आपका आना ही एक क़यामत का रूप है। लेकिन दीगर मुसलमान ये अकीदा रखते हैं कि हज़रत ईसा तशरीफ़ लाएंगे और उनके बाद क़यामत आ जाएगी, तो इसको भी प्लीज़ ज़रा एक्सप्लेन करें, उसके बाद हम आगे चलते हैं। यहाँ बहुत से सवाल हैं जो एक दूसरे से फूट रहे हैं। ईसा ने कहा था कि खुदा की बादशाहत का ज़माना आ गया, और उसने जो शरीयत थी या मज़हब था मूसा का, अब मैं खुल के ज़रा सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ, उसने ठोकर मारी उस शरीयत को, उसके बरअक्स काम करके दिखाया और ये कहा कि खुदा का बादशाहत का ज़माना आ गया और क़यामत में हूँ। अब अगर ये मुसलमान क्या कहते हैं, ये यहूदी क्या कहते हैं, तो यहूदी जो है वो भी अंधे हैं, क्योंकि वो अलाया का इंतज़ार कर रहे थे और क़यामत का मज़मून नहीं समझ सके। फिर ईसाइयों ने ठोकर खाई, ये ईसा का आसमान से इंतज़ार कर रहे हैं और यहूदियों ने कुछ भी नहीं सीखा, और ये मुसलमान जो हैं ये तो भाई बंद हैं यहूदियों के, जो काम यहूदी करेंगे वही ये करेंगे, तो इन्हें ये सब तीन के तीन अंधे हैं। तो जब इनको समझ नहीं लगी और एक बता भी गया कि ऐसे नहीं आता कोई आसमान से ईसा, फिर भी ठोकर खाए जा रहे हैं, यानी कि फिर भी उस गंदे पानी में गिरना है। ये ठोकर तो मोहम्मद अरबी भी दिलाने लगे थे, वो तो भला हो उस शख्स का जो बेचारा बुद्धू अरबी था, वो बार बार जिद करता रहा इसी बात की कि क्या आप खुद आएंगे, ये जो कह रहे ना आखिरी में भी मैं ही आऊंगा, तो उस बुद्धू ने फिर इतना पूछा कि आखिर में मोहम्मद अरबी का सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, तो वो पूछना चाहता था या आप आएंगे आखिरी जमाने में। फिर सुलेमान फारसी के कंधे पे हाथ रखे कहा कि इनके अहल में से कोई आएगा, नहीं तो एक और ठोकर लगती मुसलमानों को कि मोहम्मद साहब खुद ही आएंगे बाद में। अथरम, मुझे लग रहा है कि वो बद्दू जो था ना वो भी कोई मेरा ही भाई था, और पूछता रहा बार बार, तो कुछ ऐसी ही नेचर मेरी भी है कि अच्छी तरह से कुरेद कुरेद के पूछना जो है वो जरूरी है। बात यह है कि यहाँ तक जो बात कुरान करीम में भी है सूरह ज़ख़रफ़ में कि ईसा क़यामत की निशानी है, अब बात यह है कि हज़रत ईसा के आने के बारे में जो अहादीस हैं उनमें ये आता है कि जब वो नाजिल होगा तो जो उम्मत मुस्लिमा होगी वह नमाज पढ़े होंगे, और उनका जो इमाम होगा वो हज़रत ईसा से कहेगा कि आप आगे आए और नमाज पढ़ाए, तो वो कहेगा कि तुम एक दूसरे के इमाम हो, या तुम लोग आपस में ही, मेरा मतलब है कि इमाम वगैरह हो, तुम ही नमाज पढ़ाओ। इससे मुझे यूं लगा कि इसका मतलब है कि वो उनकी नमाज में या उससे शिरकत पसंद नहीं करेगा, लेकिन दूसरी तरफ मुसलमान इसरार करते हैं कि नहीं वो उम्मती होगा और वो अपने नबूवत के मनसब से माजूल कर दिया जाएगा, हालांकि ये भी नहीं बताते कि किस खता की वजह से वो माजूल किया जाएगा। एक तो बेचारा जन्नत से निकल के इस दुनिया के गंद खाने में दोबारा आए, ऊपर से नबूवत से भी माजूल होकर आए, और फिर कुरान भी वही पढ़े जिसमें बार बार लिखा हो कि वो नबी था नबी था, तो मतलब बहुत ज्यादा तकलीफ दे हालात उन पर गुजरेंगे। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या ये जो हदीस है इसका मतलब है कि वो कहेगा कि नहीं तुम लोग खुद ही पढ़ो, यानी अपने आप ही इमामत वगैरह करो, इसका मतलब ये है
कि वो कोई दिलचस्पी नहीं लेगा उनकी शरीयत में और उनकी इमामत वगैरह। ये हदीस में पढ़ देती हूँ जो सही मुस्लिम की है। इसमें हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि मेरी उम्मत का एक ग्रोह हमेशा हक पर कायम रहते हुए कताल करता रहेगा, वो क्यामत के दिन तक गालिब रहेंगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर ईसा इब्ने मरियम नाजिल होंगे तो उस वक्त का अमीर कहेगा आगे बढ़ें और हमें नमाज पढ़ाएं, तो ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे नहीं तुम खुद ही आपस में एक दूसरे पर अमीर हो। ये अल्लाह ताला ने इस उम्मत को शान बख्शी है। ये तो खैर उन्होंने अपनी तरफ से फिक्रा बोल दिया। अपनी तमसीलों की वजह से ये दोनों ईसा और मोहम्मद अरबी सर पकड़ के बैठे हुए हैं। अब आ जाते हैं पहले मोहम्मद साहब की तरफ। कुरान में तो यहाँ तक है कि मैं तेरे मानने वालों को क्यामत तक गालिब रखूंगा। पहले तो ये क्यामत का मजमून समझे ना, क्यामत तक उनको मैं गालिब रखूंगा। तो ईसाइयों को क्यामत तक गालिब रखेंगे, क्यामत के बाद क्या होगा? पहले दूसरी हदीस भी पेश करते हैं। ये तो कुरान और दूसरी हदीस, ए अबू हुरैरा आखिरीन में ये गालिब आ जाएंगे ईसाई। तो कहा या रसूलल्लाह ये क्या बात कर रहे हैं? कहा इसलिए कि ये रहम दिल हैं, इसलिए गालिब आ जाएंगे। वो क्यामत के बाद अब क्या होगा यही तो बात हम बता रहे हैं। सबसे पहले तो वो मसीह जिसने आजाद नबूवत पाई और मोहम्मद रसूल का कोई भी इससे कोई ताल्लुक नहीं है उसको मजबूर कर दिया जाएगा। और फिर ये कहना मुसलमानों का जितने भी अंबिया हैं इनको मोहम्मद रसूल के तुफैल नबूवतें मिली, ये पता नहीं कौन से गंदे अकायद लेके बैठे हुए हैं। तो जो आने वाला है उसने वही अल्लाह अल्लाह नमाजें तस्बीहें और कुरान पढ़ाना है आपको। तो वो नया दिन और क्यामत क्या है, इसलिए मैं कहता हूं ये अंधे हैं, क्यामत का मजमून ही नहीं समझ रहे। ईसा ने क्यामत के मजमून को खोल दिया कि वो दिन जो है वो होगा जहां बुराई की दुनिया खत्म हो जाएगी। और मैं बता रहा हूं कि आसमान और नई जमीन से मुराद खुदा का मंशा पूरा होना और नए अहले दिलों का आना है। इसका मजहब से कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो वो कौन से मजहब की तबलीग करेंगे, इस्लाम की करेंगे? मैं बता देना चाहता हूं कि इनके दिमाग हिल गए हैं, इन यहूदियों के ईसाइयों के और मुसलमानों के। इन्हीं तमसीलों की वजह से मुसीबत पड़ी हुई है इन नबियों को और इन्हें नीचे जाके अपनी उम्मतों को समझाना पड़ता है और वो इनकी एक बात नहीं मानते। तीसरी बात, मैं आपको पूरी सच्चाई और गवाही और वसूख से कहता हूं, ईसा मूसा और मोहम्मद खुद भी आ जाए, मैं कसम खा के कहता हूं अगर तीनों भी आ जाएं तो ये उनको भी कत्ल करके छोड़ेंगे। इसके अंदर इतना खून आ गया इस्लाम के अंदर, मूसा को भी ईसा को भी और मोहम्मद को भी किनारे लगाएंगे सारों को। और फिर ये इंतजार करेंगे उसी पुराने ईसा की। वही इब्राहिम वाली बात आ गई, उसने कहा जाओ वो नया नबी आया है वो बता दो रहा है अगला पैगाम खुदा का। कहा कि नहीं वो पुराना नबियों में से भेज। उन्होंने कहा जो नए नबी की नहीं सुनना पुराने नबियों की क्या सुनेगा? तो ये इसीलिए खुदा की जात ने कहा कि मैंने इनकी सब लपेट दी, नई दुनिया जो मैं दे रहा हूं उनसे इनका कोई ताल्लुक नहीं होगा, यहूदियों का ईसाइयों का मुसलमानों का और इन मजहब वालों का। नई दुनिया मुझसे है, इन ईसा पुराने ईसा से और पुराने नबी से नहीं है कि आके फिर वो इस्लाम का वो जो फैक्ट्री बंद हो गई है जो जंग लग गया फैक्ट्री को वो फिर खोलेगा और फिर नमाजें पढ़ाएगा फिर जंग करेगा फिर सूरों को मारेगा। ये फजूल दुनिया के अंदर बैठे हुए। जी मोहतरम बहुत बहुत शुक्रिया। जो आपने बयान किया इससे ये समझ आई कि जब अंबिया दुनिया में होते हैं तो ये
दुनिया वाले जो हैं तब भी उनकी एक बात नहीं मानते, ना उनको सुनते हैं, उनके साथ तमस्खर करते हैं और उनको झुटलाते हैं। और फिर जब ये वहाँ चले जाते हैं ऊपर के जहान में, तो फिर वहाँ इनके नबी निचली डायमेंशन में आके इन लोगों को समझाते हैं, तो फिर ये उन नबियों को नहीं पहचानते और ना उनकी बात मानते हैं। तो ये किस मिट्टी से ये मखलूक बनाई गई है? मिट्टी तो बड़ी जरखेज है खुदा को जानने और पहचानने की। बस एक दफा महार अगर मुड़ गई नए आसमान नई जमीन की, तो जो खुदा कहता है फिर पुरानी दुनिया की कभी बात नहीं होगी। तो किस्सा ये है इस खमीर का कि सारी मुसीबतों और कुर्बानियों और तूफानों के बावजूद इस खमीर को, इस मिट्टी को आज भी तलाश है अपने मौसम की, अपने हम सफर की और अपने खालिक की। बस हाँ ये है कि अभी तक गलतियों पे गलतियाँ और तारीख से हमने कुछ नहीं सीखा। वो वक्त भी देखा है तारीख की घड़ियों ने, लैमों ने खता की थी, सदियों ने सजा पाई। तो ये अगली बहुत करीब मामला आ गया था ईसा की वक्त में, जिसे आप ईसा इब्ने मरियम, मैं ईसा इब्ने ज़करिया कहता हूँ। वो वक्त ऐसा था कि खुल के बात इस मसीह ने की थी, मेरे मददगार हो, और खुदा की बादशाहत हाथ में आ चुकी है। वो पतंग कट गई, फिसल गई, डोर कट गई, लेकिन उसने साफ कह दिया था कि मेरे मददगार बन जाओ और खुदा का जमाना आ गया है। यानी कि इतने करीब के मौके आए हैं। तो इस मिट्टी में जो खुदा के दिन ने देखा है, मैंने देखा है, और जो जमाने मुझे दिखा दिए गए हैं, 10,011 साल का भी सफर करा दिया गया, वो ये देखा कि इस मिट्टी में इतनी मोहब्बत, इतनी उल्फ और इतना इश्क है कि एक वक्त जो मैंने देखा जंतुओं के बासी जमीन पर खुदा की मार्फत के रास जानने के लिए आते थे और अपनी जंतुओं को भी ले आते थे, और फरिश्ते भी सब कुछ देकर ये जन्नत गोल्डन वर्ल्ड बन चुकी थी। या खाने पीने का तो मतलब ही कोई नहीं था, ये तो जमीन पे जन्नत बन चुकी थी। वो यहाँ राजे इलाहियों को जानने की कोशिश राजे इलाहियों को जानने के लिए जमीन पे। जी मोहतरम भाई, शुक्रिया। एक मेंबर ने पूछा है कि आपने फरमाया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत को ठोकर मार दी थी और ये कहा था कि वो यानी खुदा की बादशाहत का ज़माना आ गया है, तो वो ये फरमाते हैं कि शरीयत को ठोकर कहाँ मार दी थी? उन्होंने तो ये कहा था कि मैं शरीयत को मनसूख करने के लिए नहीं आया, बल्कि मैं एक एक शोशा इस शरीयत का पूरा करने के लिए आया। जानी की सजा पत्थर है, तभी यहूदी पकड़ के लेके आए, कायनों ने जना किया, उसने शरीयत की पैरवी क्यों नहीं की? मिट्टी पे लकीरें मारता रहा और कहा कि पहला पत्थर वो मारे जो खुद जानी या गुनाहगार ना हो। फिर सब यहूदी पत्थर जमीन पर रख के चले गए, तो उसने तो शरीयत पे अमल नहीं किया। फिर उसके जानों के बाद उसने कहा कि मैंने तुम्हें माफ किया, लो कर लिया शरीयत पे अमल। सबत के दिन ये जो इनका शरीयत का दिन था वो मनाते थे, इसने शरीयत के खिलाफ किया। इसने कहा कि खुदा के लिए इस दिन ज्यादा काम करना चाहिए, लो वो तो शरीयत, वो तो सबत को भी नहीं मानता, तुम्हारी ईदों को भी नहीं मानता, आगे आ जाए। उसने फरीसी और सदूकियों को कहा कि तुम खुदा की बादशाहत को बंद करते हो और शरीयत पे यक्की पे दे यक्की मांगते मारते हो, लेकिन इंसाफ
ईमान इंसाफ और मोहब्बत को तुम अपनी कमर के पीछे भेज देते हो, तुम्हें सबसे ज़्यादा अजाब होगा। और सुन, फिर उसने शरीती नबी को यहिया को अंधा कहा और कहा कि जो माँ के पेट से पैदा हुए थे, ये शरीयत वाले जो माँ के पेट से पैदा हुआ था, उनमें अंबियाओं में यहिया सबसे बड़ा था, लेकिन इतने शरीयत का अंधा बना तो ये आसमानी बादशाहत में सबसे ही गिरा गुजरा होगा, छोटा होगा। और इसको अंधा भी कहा क्योंकि ये अपनी अंधी शरीयत में ईसा को पहचान नहीं सका। फिर उसने हर जगह पे शरीयत का इंकार किया। जब वो सवाल करने वाले ने कहा कि मैं शरीयत पे अमल नहीं कर सकता, ये तो बड़े लंबे किस्से हैं, मुझे कोई आसान तरीका बताओ, उन्होंने कहा छोड़ शरीयत को, छोड़ इन सब चीज़ों को, अपने खुदा से वो मोहब्बत कर दिलो जान से और वैसी मोहब्बत हमसाए से कर। तो उसने तो हर जगह के ऊपर कोई नई बात बता रहा है। फिर यहूदी ने कहा कि तेरे हवारी जो हैं ना, वो हाथ धोते हैं जो हमारी किताबों में है, तो उस वो उन पर चढ़ गया कि तुम बदबूदार दीवारें हो और हम हाथ नहीं धोते, और ये तुम ये नकाब जो पेश करते हो यकी पे दे, यकी शरीयत की, तो वो तो हर जगह पे शरीयत के खिलाफ, हर जगह पे कोई शरीयत मान ही नहीं रखी उनकी, और बल्कि कहा कि वो गन्ने के बागों में जा रहा था, गन्ने चुभने लगे, उन्होंने कहा ये तो शरीयत तो ये कहती है, उसके मुताबिक तो ईसा को हवारियों को सजा मिलती। उसने परवाह ही नहीं की, उन्होंने कहा जब तक दूल्हा तुम में है, खुदा की बात शायद हमारी है, ये खुदा की ज़मीन भी हमारी है, वो तो हर जगह शरीयत के खिलाफ ही काम करता जा रहा है, तो वो कहाँ से शरीयत को पूरा करने के लिए आया, उसने तो बात ही नहीं कर दी थी कि अब जो है खुदा की बादशाहत का ज़माना है। क्या शरीयत जो है मूसा की, जो कई हज़ार साल से चल रही थी, क्या उसने खुदा की बादशाहत को पूरा किया? जी मोहतरम, लगता है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात से ही मुतासिर होकर किसी ने ये शेर लिखा होगा, रेत में गाड़ी हुई लड़की भले मुजरिम सही, पहला पत्थर वो उठाए जिसका दामन तर नहीं। फिर उसने ये भी बात की कि इन शरीयत वालों से कह दो जो शरीयत की पंड उठा के फिरते हैं, मैं कुर्बानी नहीं रहम पसंद करता हूँ, यानी कि मैं तुम्हारी जो शरीयत है वो कुर्बानियों पे मबनी है, और तुम्हारी शरीयत जो है उनमें भी दोगले पसंद है, अपने नीचे वालों को तुम शरीयत लागू कर देते हो, अपने ऊपर वाले जो फरासी सदूकी है उनकी क्या बात है। तो उसने कहा मुझे ये शरीयत नहीं, ये जो कुर्बानियाँ मांगती है, मैं रहम पसंद करता हूँ और खुदा भी रहम पसंद करता है। वो तो नई दुनिया रहम से शुरू कर रहा था, और ये जो शरीयत है ये इनकी, ये तो कुर्बानियाँ मांगती है, खून मांगती है, और चाहे वो मोहम्मद साहब की शरीयत हो चाहे वो मूसा की, अपने आप तो ये अमल नहीं करते, तो ये कौन सी शरीयत कहाँ पे लागू करना चाहते हैं? इनके खुलाफा ने भी अमल नहीं किया अपनी शरीयत पे। जी मोहतरम, बहुत शुक्रिया। एक मेंबर ने ये सवाल भेजा है कि शुरू में जब आपने कहा था कि जब रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गारे हिरा में पहली वही हुई और उसके बाद वो घबराए हुए घर तशरीफ लाए, तो हजरत खदीजा उनको अपने चचाजाद भाई थे या क्या थे, वरका बिन नौफल साहब, उनके पास ले गई, तो उन्होंने कहा कि ये तो वही नामूस है जो मूसा पर नाजिल हुआ था। तो उसके बाद आपने कहा कि पता नहीं बाद में उनको देखने दाएं बाएं बिठाया और चेक करने की कोशिश की गई के नबूवत के बारे में इसकी बात वो करें कि समझ नहीं आई, प्लीज ये जरा एक्सप्लेन करें कि उसके बाद मजीद क्या हुआ, हजरत खदीजा उन्हें कहां कहां लेकर गई। हुआ ये कि जब ये वरका बिन नौफल ईसाई था, ये चचाजाद भाई था, तो उसने कहा ये तो वही नामूस जिब्राइल हैं जो पहले अंबिया पे उतर चुके हैं,
तो आप वो नबी होंगे, अगर मैं जिंदा रहता तो मैं आपके हल्का एबाब में होता, तो फिर कहा तुम्हारी कौम तुम्हें निकाल देगी। तो यहाँ भी मोहम्मद साहब बड़े हैरान हुए, कहा मेरी कौम मुझे अपने मुल्क से, अपने इस जगह से, मक्का से निकाल देगी? कहा हाँ ऐसा होता है। उसके बाद भी तसल्ली नहीं हुई। मोहतरम जाहिद खान साहब, एक छोटा सा क्वेश्चन है, खदीजा जी के बारे में ये लोग अलग अलग बातें बताते हैं, तो क्या ये क्रिश्चियन लेडी थी सर, या क्या इस रिलीजन को फॉलो करती थी, तो प्लीज बताएं, शुक्रिया। और मोहम्मद अरबी और दोनों शकूक व शुबहात में थे, तो बीबी खदीजा ने कहा कि अगर अगली दफा वो फरिश्ता आए तो मुझे बताना। तो मोहम्मद रसूल ने फिर जब वो आए तो कहा कि ए खदीजा, ये जिब्राइल आके बैठे हुए हैं। तो कहा आप मेरे दाएं हाथ पे, मेरे दाएं मेरी रान पे बैठे हैं। तो रान पे बैठे तो कहा क्या अब भी वो दिखाई देते हैं? कहा हाँ। कहा दाएं रान पे बैठे? कहा अब? कहा अब भी दिखाई देते हैं। तो फिर अपनी दोनों लतों के बीच में बिठा के उन्हें भी उतार दी। वो थोड़ा सा ये जो जिसे आप ब्रेस कहते हैं इनको थोड़ा सा, कहा अब बताएं कि क्या अब भी दिखाई देते हैं? तो मोहम्मद अरबी ने कहा कि नहीं अब नहीं दिखाई देते। तो कहा कि फिर ये शैतान नहीं हो सकता, ये फरिश्ता है, तो आपको मुबारकबाद हो। तो फिर शक दूर हुआ। नबूवत के ऐलान से पहले खदीजा जो खदीजा थी वो ईसाई मज़हब पे कायम थी, तभी उनके यहूदियों के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे थे, कारोबारी ताल्लुकात। और इस ज़माने में जितने बच्चे पैदा हुए, तीन बेटे कासम और बेटी रकिया और ये उम्मे कल्थूम, और तो ये कोई मखल मिला के कोई सात या छः बच्चे बनते हैं। ये भी ईसाई, वो तो खैर बचपन में मर गए सिवाय फातिमा बीबी के, ये सब उसी मज़हब पे थे जब तक मोहम्मद साहब ने, मोहम्मद अरबी ने दावा नहीं किया, यानी कि ऐलान नहीं किया नबूवत का। फिर मैं आपको ये भी बात बताता चलूँ कि बीबी खदीजा के जो कारोबार थे वो बहुत अच्छे और तरक्की इसलिए थे कि उनका अच्छा खासा लेन देन था अरब में बनी इसराइल के साथ, यहूदियों के साथ। तो 40 साल तक तो ये काम मामला अच्छा चलता रहा है। अब जो ख़ास कारोबार ठप हुए नबूवत के बाद ठप हुए, क्योंकि फिर ये यहूदी भी खिलाफ़ हुए, बनी इसराइल भी खिलाफ़ हुए, और मोहम्मद साहब ने कारोबार में इनको नीचा दिखाने की कोशिश की। तो वो यहूदी थे, बनी इसराइल कारोबार में उनका एक ख़ास इम्तियाज है, उन्होंने फिर दिखाया कि किस बीसी के साठ होते हैं, सारे कारोबार ठप करा दिए। और गालबन बीबी खदीजा इस गम के अंदर ही मरी हैं कि अच्छी बड़ी तजारत चल रही थी अरब में, तो ये पंगा ले लिया यहूदियों से। तो बड़ी चीज़ें बीच में थीं जिसकी वजह से आप इनसे नापसंदीद की और हत्ता के नफरत तक करते थे इन लोगों के साथ। जी मतलब मुझे जहाँ तक याद पड़ता है, मेरा ख्याल है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे बचपन में ही शीर खारगी की उम्र में ही फौत हो गए थे, लेकिन बेटियां तो चारों जिंदा रही थी, और उनमें से दो बाद में हज़रत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हों के भी बारी बारी निकाह में आई, यानी एक फौत हो गई थी तो दूसरी की शादी उनसे कर दी थी, और हज़रत फातिमा तो खैर थी ही। जी हज़रत उस्मान के एक के बाद एक निकाह में आई, जब पहली वफात हो गई तो फिर आपने अपनी बेटी दे दी। और मेरा कहने का मकसद ये था कि बच्चे अपना पहले फौत हो गए थे, इस ज़माने को देख नहीं पाए नबूवत के। और जो मोहम्मद साहब के बाद जिंदा रहीं
कुछ देर के लिए, अरसे के लिए, वो बीवी फातिमा थी। आपने बिल्कुल ठीक फरमाया जी। मोहतरम, मेरा अगला सवाल ये है कि गारे हिरा में हज़रत जिब्राइल की आमद और पहली वही के वाक़े के बारे में जो आजकल बहुत बड़े स्कॉलर हैं जावेद अहमद गामदी साहब, वो ये फरमाते हैं कि ये एक ख्वाब था, यानी एक्चुअल वाक़ा नहीं था, ये एक ख्वाब था जो पैगम्बर इस्लाम ने गारे हिरा में देखा। और ये भी उन्होंने बताया, जो हमारे लिए कम अज़ कम नई बात थी, कि उस जमाने में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी फैमिली के हमरा साल में एक माह के इतकाफ़ के लिए गारे हिरा जाया करते थे। और इतकाफ़ का रिवाज पहले से अरबों में चला आता था, और उनके दादा अब्दुल मुत्तलिब साहब जो थे वो भी अपनी फैमिली के हमरा साल में एक माह के इतकाफ़ के लिए शहर के हंगामों से दूर किसी तनहा मकाम पर जाया करते थे। और इस बारे में आप क्या फरमाते हैं? जिन लोगों ने गारे हिरा देखी है वो तो कहते हैं कि वो छोटी सी जगह है, तो फैमिली के साथ फिर वहाँ इतकाफ पर किस तरह से जाते थे? और ये भी उन्होंने बताया कि वहाँ पर खाना वाना खिलाने का दौरान इतकाफ गरीबों मस्किनों को खाना वाना खिलाने का बहुत ज़्यादा ट्रेंड था। बिल्कुल ऐसा नहीं है, गारे हरा पे ऊपर जाते जाते, बल्कि कमज़ोर दिल के ऊपर जाते भी नहीं है, गारे हरा के ऊपर जाते जाते कोई प्रोटेक्शन भी नहीं है, ज़रा सा पैर फिसला तो आप गए दाएं बाएं, जब बिल्कुल गारे हरा ऊपर आ जाती। मैं गया हूँ और मैंने वहाँ पे एक रात गुजारी थी गारे हरा पे, तो बेचारे बच्चों और फैमिली को वहाँ पे घसीटना, तो बहरहाल जो ये है हदीसों में कि वो अपनी फैमिली यानी कि बच्चों को नहीं, ख़ास जो ओल्डर किस्म अपनी बीवी को या कुछ एक दो को, बाकी खाने पीने का इंतज़ाम सवाल ही नहीं पैदा होता वहाँ पे, वहाँ खाने पीने का क्या इंतज़ाम होगा, वो तो छत के ऊपर, नीचे के जाएँ तो वो भी बड़ा नैरो किस्म की जगह है गारे हरा के अंदर दाखिल होने में, तो ऐसा नहीं था। अब आते हैं दूसरी तरफ, ये एक ख्वाब हरगिज़ हरगिज़ नहीं था। मैंने अपनी किताब खुदा दिखाई देता है, उसमें मोहम्मद साहब की जो उन्होंने मुझसे बातें बताई वो मैंने लिखी, उनमें ये भी है कि जिब्राइल के आने से पहले कई दफ़ा रात के वक्त रोशनी गारे हरा में दाखिल हुई, और जिसने पढ़ी हो वो किताब पढ़ ले, और कई दफ़ा मुझे पसीने डर से पसीना पसीना कर दिया, बल्कि कई दफ़ा ऐसा भी हुआ कि मैं अपना उसके बाद गारे हिरा में ठहर नहीं सका, और वो जब रोशनी दाखिल होती थी और जैसे वो बोझ पड़ता था, तो ये शख्स जो फरमा रहे हैं इनका रूहानियत से नहीं इलम से ताल्लुक ज़्यादा है गलबन लगता है, जो आपने नाम दिया है, तो हत्ता कि ये जहाँ से ये वाक़ भी है कि जब जिब्राइल ने अपना पूरा वजूद दिखाया आसमानों पे गारे हरा पर, तो मोहम्मद साहब गिरते पड़ते घर तक पहुँचे हैं, यानी कि जब भी आसमान की तरफ देखते तो जिब्राइल पर फैलाए आसमान पे छाया हुआ था, और इतने खौफ ज़दा गिरते पड़ते, ये भी हदीस है, वहाँ पे पहुँचे और कहा गर्मी इतनी होती है वहाँ पे, बंदा वैसे ही मारा जाए, और कहा कि मुझे कंबल दो, यानी कि इतनी सर्दी लग गई थी खौफ से, मुझे अपनी मौत का अंदेशा है। तो अभी इस वक्त ज़हन में नहीं आ रहे जो मैंने बहुत से वाक़ियात मोहम्मद रसूल के कलम बंद किए हैं, जो उन्होंने ख़ुद बताया मुझे गारे हरा में क्या क्या वाक़ियात पेश आए, तो ये मुझे नाम भूल रहा है इन सब का, लेकिन इलम और चीज़ है, मुशाहदात और तजर्बा और चीज़ है, ऐसा नहीं है जैसे वो कह रहे हैं।
जी मोहतरम, बहुत शुक्रिया। अगला सवाल ये है कि आपने बताया है अपनी बुक्स में कि आपके मिशन की इब्तदा में बाज अंबिया तशरीफ लाए और उन्होंने चाहा कि आप उनके मिशन के लिए काम करें, लेकिन आपने इनकार कर दिया, क्यों? अगर आप उनमें से किसी के साथ कॉम्प्रोमाइज कर लेते तो क्या आपका काम आसान ना हो जाता? मैं उस वक्त इंतजार कर रहा था क्योंकि खुदा ने मुझे कोई वक्त मुतय्यन नहीं किया था, बस ये कहा था कि यहाँ पे सब्र और इस्तेकामत के साथ मेरा इंतज़ार कर। ये नहीं बताया था कौन सा साल, कौन सा महीना, कौन सा घंटा आएगा। तो उस इंतज़ार में ये नबी आए, गौतम बुद्ध भी आए, कृष्ण भी आए, और ये ईसा और मोहम्मद साहब भी आए जिन्होंने पेशकश की। तो बहरहाल मूसा ने कभी पेशकश नहीं की मुझे, बल्कि वो मुझसे ये कहते थे कि खुदा का इंतज़ार होना चाहिए। तो मैं इनसे कैसे कंप्रोमाइज़ कर लेता या इनका मिशन ले लेता जबकि खुदा ने कहा था कि मेरा इंतज़ार कर, मैं तुझे दूंगा जब वापस आऊँगा नई इनायत। तो सवाल ही नहीं पैदा होता था कि इनका मिशन लेकर कंप्रोमाइज करके मैं चलाता, साथ साथ खुदा का भी इंतज़ार करता। फिर इसके बारे में तो वो यही तो मैं कहता हूँ, उसने ला तुम्हारी शरीयत के ऊपर, ईसा ने, उसने कहा था कि पुरानी शराब नई मशकों में नहीं भरते, पुरानी और नई शराब को मिला के नई मशकों में नहीं भरते, मशकें फट जाती हैं। तो नई शराब नई मशकों में, तो नई तालीमात को अगर मैं पुरानी तालीमात से मिला देता, मोहम्मद साहब की, ईसा साहब की, तो वो और ज़्यादा आने वाली दुनिया का खाना ख़राब और मसाइल खड़े हो जाते। ना नई दुनिया आती तो वो नई दुनिया दे रहा है और मैं पुरानी दुनिया के साथ ही उसकी नई दुनिया मांग रहा हूँ, वो तो नई दुनिया देता है। इसलिए ऐसा हरगिज़ नहीं होना हो सकता था कि वो कह गया था कि मैं आके तुझे वो दूंगा जो एक नई दुनिया होगी और मैं इनकी पुरानी दुनिया दे देता। तभी तो ईसा ने इनकी नई तालीमात, पुरानी तालीमात नहीं ली। उसने कहा कि नई शराब नई मशकों में भरी जाती है। तो उसका जो नई तालीमात थी जिसमें वजद वो खुदा का जमाना था, वो आ जाता तो ना बाद में मोहम्मद आते, साहब आते, ना कोई और आता, ना कोई और मजहब बनता। तो वो तो बाद में मजहब इसलिए बने ना कि वो खुदा की बादशाहत का ज़माना वो अपना काम नहीं कर सके ईसा, तो उसके बाद फिर मज़हब बना, नहीं तो कोई मज़हब नहीं आता, बल्कि ईसाइत भी नहीं होती। अगर ईसा वो राज खोल देते तो ना ईसाइत का वजूद होना था ना ये इस्लाम का। तो सवाल ही नहीं पैदा होता। खुदा कहता है कि मैं पुरानी दुनिया की बात ही नहीं करूँगा, हम अदब को कहेंगे नहीं, हमें साथ साथ लेके चलना है। तो वो ढूंढने वालों को नई दुनिया देते हैं। जी मोहतरम, ये भी मुमकिन है कि नई और पुरानी शराब को मिलाने से कोई शदीद किस्म का केमिकल रिएक्शन हो जाए। चलें खैर, ये तो जो हुआ सो हुआ। अब आखिरी सवाल मैं आपसे पूछती हूँ आज की निशिस्त का। ये एक मेंबर ने भेजा है, उन्होंने पूछा है कि आपने फरमाया कि आपने गारे हिरा में रात गुजारी, तो क्या आपने वहाँ कोई गैर मामूली कैफियत महसूस की? प्लीज़ बताइए। उस रात मोहम्मद साहब तीन दफ़ा आए और मैं बेदारी में था, हमारी हम कलामी हुई, और ये खुलाफा भी है, इनसे भी मेरी बातचीत हुई।
और बल्कि उस वक्त भी मोहम्मद साहब ने जोर दिया कि इस्लाम में इतनी क्वालिफिकेशन है कि ये खुदा की दुनिया ला सकता है। बहरहाल मैंने फिर वही जवाब दिया कि खुदा की तालीमात के बाद फैसला होगा। फिर वो खामोश हो गए। तो वो रात, उस रात में तीन दफ़ा मोहम्मद साहब ने आके बेदारी में मुझसे गार में बातें की और ये चारों खलीफा भी आए। तो वो रात बड़ी अजीब थी। बहुत अच्छा वक्त भी गुजरा है मोहब्बत में। ये इख्तलाफात बाद में हुए जब खुदा ने नई तालीमात दी और फिर खुदा ने कहा कि मज़ाहिब की सफ मैंने लपेट दी है। तो हमारी आखिरी मंजिल और हमारी आखिरी फरमाबरदारी खुदा से है, ना कि नबियों के साथ। बाकी ये जो आते हैं गारे हरा पर, ये अंधेरा होने से पहले पहले नीचे चले जाते हैं, वरना उस पे से गिर के मर जाना, उस पे से गिरने का बड़ा ख़तरा नीचे जाते हुए। तो मेरा तो इरादा ही था कि मैं वहाँ रात गुजारूँगा। तो ये जितने भी हैं, ये बल्कि अरबी तो बहुत कम जाते हैं, ये हमारे इंडियन पाकिस्तानी, ये ही ज़्यादा दिन के वक्त। तो मैंने इंतज़ार किया, पे जब अंधेरा छा गया तो वहाँ गारे हरार के आगे पीछे वो बिल्लियाँ हैं जो चीखें मारती हैं, बाकी कोई नहीं होता वहाँ पे फिर रात के वक्त। तो मेरा इरादा भी था और आपने पूछा भी था कि ये रात यहाँ गुजारी है, तो मैंने पूरी रात वहाँ गुजारी। ये बात 25 साल पुरानी है, बल्कि 25 से भी थोड़ा सा आगे लगा लें। तो मिशन तो मैंने बचपन से ही शुरू कर दिया था, लेकिन बात यहाँ तक नहीं पहुँची थी। ना वहाँ अभी कोई किताब छपी थी, ना तालीमात थी, और बाद में फिर भी मुझे इंतज़ार भी करना पड़ा जंगल में बाद में। तो ये पहले का वाक्य है, कोई 25-27 साल का वाक्य कह रहे हैं आप। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत जज़ाकअल्लाह मोहतरम ज़ाहिद खान साहब, प्रेजेंट एडमिन्स टीम एंड ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप। आज 101 वाली ये सेशन भी कंप्लीट हुआ खुदा की नायतों से। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम बहुत जल्दी मिलते हैं, और इंशाल्लाह कल की कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट सेशन हो जाए। शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह टू ऑल। जी मोहतरम, बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं मेम्बरान को ये बताना चाहती हूँ कि जब अपने सवाल लिखें तो बड़े प्रिसाइज लिखें और ब्रीफ लिखें। अब अगर आप उसमें इतना कुछ ऐड कर देते हैं कि पूरा मकाला ही लिख के भेज देते हैं, तो जाहिर है वो तो ना यहाँ पढ़ने का टाइम होता है और ना जवाब देने वाले को वो पूरा पढ़ने के लिए की कोई ज़रूरत होती है। आप सवाल पूछ रहे हैं तो आप खुद ही जवाब उसका साथ साथ दिए जा रहे हैं कि फलां जगह ये है तो फलां जगह वो है। आप सवाल पूछ रहे हैं तो अगले का जवाब सुने ना। और दूसरी बात ये है कि इसरार ना किया करें कि बस अभी इसी वक्त जवाब दिया जाए। अगर प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया तो फिर सब्र के साथ इंतज़ार करें, आपका सवाल अपनी बारी आने पर नेक्स्ट किसी सेशन में रखा जाएगा। शुक्रिया, आपका भी बड़ा शुक्रिया, मुग़ल उजाला साहिबा का भी बहुत शुक्रिया, आपकी टीम का भी बहुत शुक्रिया कि वो इस मैसेज को, यानी कि जो कुछ प्रोग्राम हो उसमें आपकी मदद करते हैं। और मैम, ये तो आपने बनियों वाली पॉलिसी कर दी कि जब आदमी चलने लगे तो फिर पूछ लीजिए, भाई चाय पी लो, बिस्किट खा लो। तो जाहिर सी बात है कि 99% तो मेहमान ये कहेगा नहीं नहीं मैं चलता हूँ। दौरान गुफ्तगू मैम की चाय वाय दे देते हैं। बहरहाल कोई नहीं, कोई तो कुछ सीख ही लिया आज आपने बनियों से। शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह।